जय शिव शंभू। रात को करते थोड़ी सी साधना भी, ठीक है। कंटेंट वगैरह। द लेडी ऑफ हेवन, कल हमने देखा था ना शिव शक्ति मूवी। हाँ, तुमको अपनी फिल्म दिखाऊं, मैंने बनाई हुई है। ट्रेलर दिखा देता हूँ। मेरी कोई गलती नहीं है, कोई गलती नहीं है। माय लॉर्ड, थका हारा घर को आता, ताने खाता और गुस्सा मुझसे संभाला नहीं जाता। केस अब और भी पेचीदा हो चुका है। हेलो मम्मी, कितनी बार समझाया आपको, पापा की काम के पुण्य टांग मत अड़ाया करो। ऐसे ही आपको उनके काम में दखल अंदाजी करने की कोई जरूरत नहीं है। हेलो पापा। एनर्जी अच्छी है, गुस्सा लो। गुस्सा समझता है? हाँ हाँ, क्या बोल रहा है? गुस्सा दिखाओ मुझे, गुस्सा। हाँ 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 हाँ। मैं ये सब भी करता था, ये देखो मैंने ये सब भी डाले बीच में ना। थॉट्स इसको हटाओ माया को, ये आगे माया। इसको बोलते हैं माया, माया देवी। माया देवी बहुत ट्रिकी है। यूली कर दी कॉस्मिक आवर्स। मैं तो कभी भी नींद खुलती है वैसे उठ जाता हूँ। तो चलो महादेव ने उठा दिया है, काम करो। तो बोलते हैं अच्छा ये करना है, ये करना है, ऐसा करते रहो। हाँ, ब्यूटीफुल प्लेस टू गेट लॉस्ट। बहुत बढ़िया बुक। This is about why even doing this is important, or why the very basis of how in a human world works. अब बताओ, आर यू वीपिंग? हाँ, मैं तो रोता ही रहता हूँ बहुत बार। ये सारे दिन का कर्म रात को निकालना भी तो पड़ता है। अब तो इतनी सफरिंग वर्ल्ड के अंदर एब्जॉर्ब कर रहे हो, तो उसको तुम भी कभी तो प्रोसेस करना पड़ेगा उसको। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। आर यू ट्विन फ्लेम? ये सब क्या होता है यार, ट्विन फ्लेम? हर एक फ्लेम अपने आप में वैसे तो कंप्लीट होती है ना। Or even like invested in the thought of like getting enlightenment, getting this, getting there, getting there. All of these are thoughts. Okay. The more people invest in a particular type of thought, the more they get attached to it. दाढ़ी किधर गई? दाढ़ी चेंज हो गया, लुक बदल गया। आ जाएगी फिर से। ऐसे ही करता मैं तो, पहले भी ऐसे ही करता था मैं। एक बार कटा लो, फिर 2-3 महीने में फिर से आ जाएगी। LSD और म्यूटेंट नहीं, ये सब तो कुछ नहीं है। How much you sleep in a day? कुछ भी नहीं बताया यार, कई बार तो सोता भी नहीं है ना। मैं इंटरव्यू में तो बताया मैंने। अभी सोया था मैं कितने 12 बजे के आसपास, 2 बजे नींद खुल गई फिर से। बात तो कर लो, बात तो कर रहा हूँ और क्या कर रहा हूँ। हाँ, साधना कर सकते हैं ना अभी, पॉसिबल क्या है मतलब। वो तो मैं करता ही हूँ, जैसे कितनी बार ऑनलाइन, कल भी किया था, परसों ऑनलाइन ऐसे साधना।
डोमेस्टिक वायलेंस, So it's like एलएसडी किया if क्या you आपने? नहीं, एलएसडी नहीं listen किया। to a story सेव of, नहीं कीजिएगा, अच्छा let's say, लगता है। Ram, who's शेव like नहीं किया, अच्छा लगता है, आवाज आएगी फिर से ना। kind of treated as a इस वाले में भी god अच्छा now, लगता हूँ यार मैं। but so then his life, बिना शेव के भी अच्छा लगता basically those kind of thoughts will come into you. है। वो And you will बनाया like तो इंटरकास्ट और जीन automatically, पूल को मेंटेन करने के if लिए you है ना। attach yourself to that, इट्स लाइक you try to be प्लांट्स like के that way. अंदर, बट वो But if मोरालिटी you और स्टेटस में listen to a lot कन्वर्ट of हो like गया वो Elon कास्ट Musk सिस्टम। or who is अच्छे that, लग Jeff रहे Bezos, थे। Bill Gates, दाढ़ी तो अपने आप बढ़ती है, मैं क्या बढ़ाऊंगा। or any of like कुछ Sachin रिसर्च करना था, Tendulkar, अच्छा का Virat महादेव की Kohli, इच्छा से जाग रहे हैं, आपकी इच्छा से जाग रहे हैं। their तो being एक ही बात है वो। how नमस्ते they are, नमस्ते right? जी। If you attach तो yourself मेरे to that बाबा being, ट्राइड, जब बाबा का ट्राई then you किया are तो invested मैं in that thought direction, अभी मुझे अभी आपसे कुछ and सीखना then है, you बहुत कुछ yourself सीखना है। हाँ हाँ, सब want it सिखाएंगे, to जो तुमको exist. सीखना है सब सिखाएंगे। If something happened to Virat Kohli, it will hurt you. Similarly, if you invest in a thought, is like let's say some चलो कुछ बढ़िया लगाते हैं। सांब सदा शिव, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव हो, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव हो, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव आंसर करते रहा हूँ सबके क्वेश्चन, सारे के आंसर तो दिया। नमस्कारम नमस्कारम। लेट मी ज्वाइन, ज्वाइन करके क्या करोगे? किसी वन इज माई ओल्ड टाइम चेंजिंग है भाई जी। वही तो है, मैं हमेशा बदलता रहता हूँ। लोग सोचते हैं कि उन्होंने मुझे समझ लिया, मैं ऐसा हूँ कि अगले पल में अलग हो जाता हूँ। कि मैं ऐसा भी हो सकता हूँ, फिर सोचते हैं कि मैं ये ऐसा हूँ, फिर मैं अलग हो जाता हूँ, लेकिन मैं ऐसा भी हो सकता हूँ। राधे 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 राधे। सांब सदा शिव, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव, सांब सदा शिव। सांब सदा शिव। गाने सुनोगे मेरा आपके लिए है, सुनाओ। दिस मैन ऑलवेज क्रॉनिकली ऑनलाइन। अब क्या करें यार, अब यही तरीका है मुझे दुनिया से थोड़ा काम करने का। हाउ टू गेट rid of guilt if someone's parents are good by nature, still entering into Maya nature समाज हमारे child the cover the same relation and child doesn't। इसका तो शास्त्र में सीधा सीधा दे रखा है ना, ये धर्म संकट के टाइम पे तो वो वाला धर्म बड़ा नहीं है। सबसे बड़ा धर्म तो ईश्वर को पाने का धर्म है। उस धर्म के सामने बाकी सब धर्म मतलब कम होते हैं। यदि ऐसा होता तो बुद्ध को अपने परिवार को छोड़ के, अपने 3 साल के बच्चे को छोड़ के, उसको तो बहुत बड़ा पाप लगता। वो तो बहुत बड़ा महात्मा बन गया। सिटी, सिटी क्या होता है? सिटी। महादेव को मेरा प्रणाम प्रणाम प्रणाम। सर बोलिए सर। बोलिए सर, व्हाट डज पूरक मीन एज पर यू सर? पूरक, पूरक कौन सा शब्द है? हाउ टू फाइंड एम ऑफ लाइफ? एम ऑफ लाइफ यही है ना, ये जानना कि ये लाइफ क्या है जो तुमने आगे लिखा है। एम ऑफ व्हाट? एम ऑफ व्हाट? 300 दोस्तों लोगों ने लाइव में आने का भाई। नमस्कार जी। कैसे करेंगे इसको? रिक्वेस्ट, वी हैव नो रिक्वेस्ट। तो उसमें तो दिखा रहा है रिक्वेस्ट।
कौन सा शिव भजन है बाबा? ये वही मंत्र है ना, सांब सदा शिव। ये जब मेरे को बैलेंस करना होता है तो मैं इसी को यूज करता हूँ। ये बैलेंस लगता है मतलब मुझे, लाइक सांब सदा शिव, लाइक जय सदा शिव, लाइक। कामाख्या भी जाएंगे ना, हाँ, तंत्र के लिए। ये क्या गौरी ने दिया था मेरे को कामाख्या का तिलक, वो प्रसाद वाला, तो अलग ही एनर्जी आती है उससे। कृष्णा एंड शिव भगवान, कोई अंतर नहीं है ना कृष्णा और शिव भगवान में, एक ही है वो, आधा आधा हिस्सा है वो। शिव का हृदय कृष्ण है, कृष्ण का हृदय शिव है। पार्वती का क्या वेट करना है यार, पार्वती का वेट नहीं करते। तुम शिव बन के रहो, अपने आप शक्ति बन जाएगी। शिव बन के रहने का मतलब कुछ ना लेना, किसी चीज का वेट नहीं करना, समझे? तुमको शिव तो बनना पड़ेगा ना पहले। ईश्वर की तत्व आदिम चंद्र। हनुमान चालीसा का महत्व, हनुमान चालीसा का तो महत्व मतलब बता ही चुके हैं भाई। मेरा दोस्त भी आए तो मम्मी में, चलो बढ़िया। आवाज मुझे भी आप दर्शन दीजिए, दर्शन तो दे ही रहे ना, ये क्या है? दर्शन दे रहे। It's our show that you are looking for your ठीक है, आपको चाहिए? नहीं कुछ नहीं चाहिए। अच्छा, पानी वानी कुछ? पानी तो रखा हुआ उन्होंने बोतल के अंदर ना। हाँ जी। Here's your earliest experience of God. अर्लीस्ट एक्सपीरियंस तो कनाडा में हुआ था ना 2021 में। मतलब जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। आप आओगे मीनाक्षी जी? जय श्री महाकाल। Have been to कार्तिक स्वामी टेम्पल? नहीं, ये नीचे वाले टेम्पल में गया नहीं अभी, अभी बहुत जगह जाना ना यार। राधा शिव और कृष्ण की महाकाली है, क्या सत्य है? वो दोनों, उसको आप दो में देखोगे ना तब समझ में आएगा कि जो विष्णु को जो चाहता है वो शिव है, मतलब। तो तुम देखोगे कि राधा भी शिव है और लाइक सीता भी शिव है, और कृष्णा ही पार्वती है, कृष्णा ही द्रौपदी है। को शोर है तभी बता तो दिया, शोर कितना बताऊंगा। शिवा शिवा, ऐसे होता है यार, असली वाला ये शिवा शिवा। ये एलआई में आज कैसे करते हैं यार? मैंने रिक्वेस्ट भेजी थी उनको, ये तो आई नहीं। मैं शिव की तलाश में हूँ। शिव की तलाश मत करो, शिव बन जाओ, शिव मिल जाएंगे। दवाई लीजिए, दवाई ले रहा हूँ, फूकने की नहीं चाहते। तो यहाँ पे टेक सम कफ मेडिसिन। हाँ लेंगे। ये सब तबीयत का बोलने लगे यार, कर रहे तबीयत का ध्यान रख रहे। गुड नाइट गुरु जी, गुड नाइट गुड नाइट। हर हर महादेव, हर हर महादेव। कोई कर दे और दिखा तो रहे। संसार में दिखा रहे इतने सारे, और क्या दिखाए? शिवा। हाँ महादेव को बोलो, महादेव ठीक कर देंगे भाई। वही वो बेसिकली वो जो बोलेंगे वही करता हूँ मैं, तो मेरे से बोल के कोई फायदा नहीं है एक्चुअली। महादेव से प्रार्थना करोगे तो वो अपने आप मेरी जिंदगी में चेंज आ जाएगा। शिव शक्ति का मंत्र दो। कल भी तो एक उनके साथ लाइव किया था, तब दिया था ना मंत्र शिव शक्ति का। ओम नमो शक्ति शिवाय। वन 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 वन। और
Yeah.